नमस्कार। नजरिया आपका हमारा में आपका स्वागत है। बिहार सरकार के पूर्व मंत्री सह स्थानीय विधायक अब्दुल जलील मस्तान ने बैसा प्रखंड अंतर्गत 2 सड़क मरम्मती कार्य का शिलान्यास किया। बैसा प्रखंड अंतर्गत अप्रोच महानरू से सिंघिया और दूसरी सड़क अप्रोच आस्चा से गनफलिया जाने वाली मरम्मती कार्य का शिलान्यास किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि बरसों से जो लोगों को सड़क जर्जर होने के कारण परेशानी उठानी पड़ रही थी, उस परेशानी से बहुत जल्द उन्हें निजात मिल जाएगा। इसी तरह क्षेत्र में और भी अनेक सड़कों का कार्य किया जा रहा है और बहुत जल्द इस क्षेत्र में जब सड़कें पूरी हो जाएंगी तो लोगों का जो है आवागमन की हो रही बरसों से परेशानी पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी।